आज हम आपको ऐसे पक्षी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे दुनिया के खतरनाक पक्षी की संज्ञा दी जाती है। इसका नाम है कैसोवरी, जिसे सर्वभक्षी पक्षी भी कहा जाता है। यह बहुत ही हिंसक और गुस्सैल होता है। इस पक्षी को खतरनाक इसलिए कहते हैं क्योंकि यह कई लोगों को मार चुका है। इसके नाखून इतने तेज होते हैं कि इनसे यह मिट्टी खोदने का काम भी करते हैं। इसकी टांगें बहुत ही शक्तिशाली होती हैं। इसका शरीर 1.5 से 2 मीटर लंबा और वजन 60 केजी होता है। मादा पक्षी एक बार में 3 से 5 अंडे देती है। इसके अंडों का आकार 10 से 15 सेंटीमीटर का होता है। यह उड़ नहीं सकता। इसका जीवन काल 40 से 50 वर्ष का होता है। आपको यह वीडियो कैसा लगा? लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।